क्या आप या आपके बच्चे सीजनल कफ, निमोनिया, एलर्जिकल ब्रोंकाइटिस से परेशान हो चुके हैं? सीने में अत्यधिक बलगम के बन जाने से सीने में घड़घड़ाहट हो रही है, कफ को निकालने में बहुत ही परेशानी हो रही है, तो आइए और नोट करें होम्योपैथिक की बहुत ही प्रभावशाली औषधि एंटीमोनियम टाट। 2-2 बूंद दिन में 3 बार ले और जिद्दी और हट्टी कफ से मुक्ति पाए। धन्यवाद।